दोस्तों नमस्कार। अभी हम लोग उपस्थित है ग्राम आरंभा में, जो खैरलांजी तहसील में आता है। तो एक यहाँ पर बहुत ही शानदार रिजल्ट आया है दोस्तों। चलते हैं सुनते उन्हीं की जुबानी से। क्या नाम लिखते हैं सर आप? बिहारी लाल सोनेवानी। बिहारी लाल सोनवाने। हाँ, कहाँ रहते हो आप? आरंभा। आरंभा। तो आपको क्या परेशानी थी? खांसी, सूखी खांसी थी। कितने दिनों से? 6 महीने के लगभग थी। 6 महीने के लगभग आपको खांसी थी। हाँ, तो आपने अभी क्या खाए तो आपको आराम पड़ा? मतलब खांसी आपकी बंद ही नहीं हो रही थी। नहीं जी, तो अभी क्या चीज़ से आराम पड़ा है आपको? ये डब्बा खाए ना। ये डब्बा खाए। हाँ, कितना दिन हो गया खाए? एक डब्बा खत्म हो गया है, लक्सर चालू है। अच्छा, मतलब अभी आपको एक डब्बे से आराम पड़ गया। हाँ, इसके पहले और भी दवाई किए थे आपने? किए थे पर आराम नहीं हो रहा था। किए थे पर आराम नहीं हो रहा था। हाँ, तो डॉक्टर क्या बोल रहे थे? खैला नहीं जाओ। खैरलांजी वगैरह जाओ। हाँ, तो अभी आपको मतलब आराम पड़ गया। हाँ, किससे? ये डब्बे से। डब्बे से आराम पड़ गया। हाँ, तो सबको यूज करना चाहिए डब्बा। हाँ, चालू है ना, 2 दिन से चालू है। घर में भी खा रहे हो सब लोग? हाँ, चलो बढ़िया, बहुत परिवार के साथ खाने लायक की चीज़ वैसे है ये, है ना। चलो एक बार जय हरबा मास बोल दो। जय राम।